योग क्या है? अगर आपको ये और ये आसन करना अगर योग लगता है तो ये वीडियो आपके लिए है। महर्षि पतंजलि ने योग के 8 पिलर बताए, उनको मिलाकर के बनता है योग। पहला है यम यानी कि सार्वभौम नैतिक कर्तव्य। दूसरा है नियम यानी कि अनुशासन द्वारा चित्त का शुद्धिकरण। चौथा है प्राणायाम, श्वसन क्रिया का संनियंत्रण। पांचवा है प्रत्याहार, बाह्य वस्तु एवं ऐन्द्रिक चेतना के प्राबल्य से मन की मुक्ति और अलगाव। छठा है धारणा, किसी एक विषय में मन की एकाग्रता। सातवां है ध्यान यानी चिंतन। और आठवां समाधि, दिव्य चेतना की वह अवस्था जिसमें साधक अपने साध्य परमात्मा या विश्वात्मा के साथ एक हो जाता है। इन्हीं 8 पिलर्स पे योग टिका है, सिर्फ आसन करना योग नहीं है। समझ गए ना? शेयर कर दो।